नाम बोलिए सर। दीपक ठाकुर। ओके, आपको दिव्य उपचार संस्थान के बारे में कैसे पता चला? एक दिन सर जी का मैंने वीडियो टेलीविज़न पे प्रोग्राम देख रहा था, तभी मैंने देखा कि सर जी हर रोग के बारे में हर अच्छी तरह से बता रहे। मेरे को भी हार्ट का प्रॉब्लम था, मेरा एंजियोप्लास्ट हुआ था, मेरे को चलने में दम लगता था, काफ़ी दिक्कतें होती थी, हर वक्त मेरा सर भारी पड़ता था, बदन दर्द होता था। और जब मैंने सर जी ने दिव्या किट के बारे में बताया तो मुझे काफ़ी अच्छा लग गया। तो मैंने यहाँ पे आके दिव्या किट का ही किया। उसके बाद मेरे को इतना अच्छा लगने लग गया कि एकदम अच्छा सा होने लग गया, मेरे शरीर में एकदम ऐसी ताकत आने लग गई कि मेरे को ऐसा लग गया कि मैं हर रोगों के खिलाफ लड़ सकता हूँ। दिव्या किट्स इतनी अच्छी चीज़ है, और सर जी का जो बताने का तरीका है दवा के ऊपर और ये इलाज के ऊपर बताने का तरीका कि भाई तुम खुद अपने डॉक्टर हो, एक अच्छे डॉक्टर हो, तुम खाली हर चीज़ों में ये करो, जैसे कि हम योगा करो, ध्यान धारणा धरो, और अच्छी तरह से समय के साथ खाना खा लो, फ्रूट्स वगैरह खा लो। इन सब बातों में सर ने एकदम अच्छी तरह से और बता दिया। और मैं रोज़ ये टीवी पे ऐड देखता हूँ तो मुझे लगता है कि भाई देखिए, हमारे देश में अगर कुछ होना चाहिए तो आचार्य मानी जैसे और बहुत सारे डॉक्टर्स हमें मिलने चाहिए, ताकि हमारे और हमारे देश के और हमारे लोगों का जो बाहर जाने वाला पैसा है, जो एलोपैथी पे जाने वाला पैसा है, वो बचे और हम आयुर्वेद की तरफ बढ़े। श्योर जरूर। अभी मुझे आपके बारे में बताइए, जैसे अभी आप आए थे 1 महीना पहले ही बीपी की शिकायत है, इश्केमिक हार्ट डिजीज, हार्ट की प्रॉब्लम थी, और आप जब भी मेरे पास आए थे 1 महीना पहले तो आपको तकलीफ़ें क्या क्या थी? जब मेरे को आया था तब मैंने कहा ना, मेरे को सांस लेने में थोड़ी सी दिक्कत होती थी, और फिर कभी कभी मेरी छाती में थोड़ा सा ट्रेस हल्का सा भी मतलब होता था। जैसे मेरा एंजियोप्लास्ट हुआ था, एंजियोप्लास्ट होने के बाद मेरे को दर्द महसूस होता था, मैं काम करने में मेरा दिल ही नहीं लगता था, मेरे अंदर ये हुआ। लेकिन जब मैंने मैंने सर जी का प्रोग्राम देखा तो मुझे बहुत अच्छा लग गया, और फिर मैंने यहाँ से दवा चालू की, यहाँ से मेडिसिन चालू की, आयुर्वेद में मैं आया। सर जी ने जो बताया था वो सब मैंने फॉलो किया। जैसे अभी आप आए थे तो सर भारी होना, पूरे बदन में दर्द होना, चलने के बाद सांस फूलना, कमज़ोरी आना, दिल की धड़कन बढ़ना, पेट साफ न होना, ये सब प्रॉब्लम्स आपकी चालू थी। आपने 1 महीने की दवाई ली, और अभी आपको 1 महीने में कितने हद तक आराम मिला है? मेरे को 65 से 70 तक आराम मिल चुका। आराम मिला 1 महीने के अंदर। अगर ये 6 महीना कोर्स करूँ तो मैं कम से कम 110% में अच्छा हो जाऊँगा। चलो, अब बाकी के भारतवासियों को क्या बताना चाहते हैं? यही कहा ना कि जिसको भी चाहिए वो सिर्फ आचार्य मनीष जी का फ़ोन कीजिए। अगर आचार्य मनीष जी नहीं मिल रहे तो हमारे यहाँ संस्थाएं बहुत सारी, हमारे देश में बहुत सी जगह है, कम से कम नहीं बोलेगा तो हर स्टेट में और हर बड़े शहर में ये संस्थाएं खड़ी है। बस वहाँ जाइए, आपको सलाह मशवरा बहुत अच्छी तरह से मिलेगा। यहाँ के जो डॉक्टर है, यहाँ मेरे सामने डॉक्टर दीपाली बैठे, बड़े अच्छी तरह से एकदम किस तरह से आपको चलना चाहिए वो बता देते। और यहाँ के डॉक्टर काफ़ी अच्छे, जैसे मनीष जी है वैसे यहाँ के डॉक्टर भी है। थैंक यू।